हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि सबवे सर्फ गेम में साउंड क्यों नहीं आ रहा। आपको साउंड प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है सबवे सर्फ गेम में। तो इसे जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए और चैनल पर नए हो तो गाइस सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे सभी यूट्यूब वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मैं यहाँ पर सबवे सर्फ गेम को ओपन करता हूँ। उसके बाद आपको बताना है कि आपको किस तरह से इसका जो साउंड का प्रॉब्लम है, साउंड क्यों नहीं आ रहा है, उसको आपको कैसे ठीक करना है। तो आपने सेटिंग में कुछ गड़बड़ कर दी हो जिसके कारण से साउंड नहीं आ रहा है। गाइस आपको क्या करना है, साउंड यदि नहीं आ रहा है इस गेम में, आपको राइट हैंड साइड में सबसे ऊपर में सेटिंग का एक आइकन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद गाइज़ यहाँ पर सबसे पहले है बूम बॉक्स, उसके बाद है म्यूज़िक और यहाँ पर है साउंड इफ़ेक्ट्स। तो यहाँ पर ये ऑफ़ है, तो गाइज़ आपको यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट्स के ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरह का एक निशान जो है ये हट जाएगा, उसके बाद साउंड इफ़ेक्ट्स ऑन हो जाएगा। उसके बाद आप जो भी या इस गेम में खेलोगे वह आपको साउंड मिलेगा। यदि आप म्यूज़िक को भी ऑन करना चाहते हो तो म्यूज़िक के ऊपर क्लिक करके इसे आप ऑन कर सकते हो। यदि आप गलती से यहाँ से आप यदि ऑफ़ कर दिए हो इन साउंड इफ़ेक्ट्स को और म्यूज़िक को, तो आप इसे इस तरह से ठीक कर सकते हो गाइज़। आशा करता हूँ आप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना ताकि वो भी जान सके। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।